हम यहाँ पे आ गए हैं ज़ेक्वेल्स गार्डन मार्केट। यहाँ पर एप्पल पिकिंग है और एप्पल आए हुए हैं, हनी क्रिस्प आए हुए हैं और भी डिफरेंट काइंड ऑफ एप्पल्स। तो यहाँ पर आज हम एक्टिविटी करने आए हैं। छोटा सा फार्म है, इट्स नॉट वेरी बिग, लेकिन अच्छी एक्टिविटी है। द रियल चार्म लाइज इन पिकिंग योर ओन एप्पल्स। बच्चे ज़रा तोड़ के खाते हैं, उनको ज़रा मज़ा आता है, बस ये इसमें मज़ा है। इन्होंने कार्ड्स रखे हुए हैं ताकि आप अपने पम्पकिन्स गाड़ियों तक ले जाएं। कितने डिफरेंट शेप्स हैं पम्पकिन्स की, इंटरेस्टिंग। और मेरे को बगले की तरह लगे स्लीपिंग पम्पकिन्स। $3 के मिल रहे हैं और बड़े वाले ये $10 के मिल रहे हैं। यहाँ पे लोग ऐसे डेकोरेट कर लेते हैं हैलोवीन पे अपने घरों के बाहर पम्पकिन्स, और साइज के हिसाब से इनके प्राइसेस हैं। अच्छा, ये बड़ी मज़े की चीज़ है, जिसको कहते हैं कॉर्न शैश। है ये, यहाँ पर इसकी मिलती है, एक पूरी शाख आपको मिल जाती है और इसके ऊपर कॉर्न्स लगे होते हैं। आप खुद से ये कॉर्न तोड़ें और खा सकते हैं। यहाँ पे ये बंडल्स भी मिल जाते हैं और आप ये लेकर ये भी ये डेकोरेट करते हैं अपने घरों के बाहर हैलोवीन पे। यहाँ पे इन लोगों ने डिफरेंट एप्पल्स और ये तोड़ के यहीं से रखे हुए हैं और ये फलियाँ वगैरह भी मिल रही है, यही की लोकल है। और ये डिफरेंट सूप मिक्सेस रखे हुए हैं। जी बेटे, आई लव यू टू। ये लोग काफी सपोर्ट करते हैं कि आप लोकल दुकान से खरीदें। I'm gonna pay for the bed because I have money. आज का ट्रिप बिलाल स्पॉन्सर कर रहा है जी, बिलाल पे करेगा, क्योंकि यहाँ पर जहाँ पर हम आए हैं यहाँ पर काफी डिफरेंट है तरीका पे करने का। पर बैग नहीं हम एप्पल का पे करेंगे। वो कह रहे हैं कि आप जितने आप एप्पल तोड़ना चाहते हैं वो तोड़ लें, तो हम उसको तोल के $1.49 आपको उस हिसाब से आपको पे करना पड़ेगा। ये डिफरेंट ये फ्रेश प्रोड्यूस है यहाँ की। ये है बनाना ब्रेड्स हैं यहाँ पर ये एप्पल ब्रेड्स हैं, ये बटर टार्ट्स हैं, ये भी बटर टार्ट्स हैं। ये हार्वेस्ट लोफ है, ये है उसके वो, इसमें डिफरेंट होगी आई गेस, गली होगी, सिनेमन और डिफरेंट रेजिन टाइप है। ये पाइस है, डेट स्क्वायर्स हैं और ये इन्होंने फ्रेश मफिन्स यहाँ पे बनाए हुए हैं। This is supposed to be real. Yeah, but don't touch it please. आज साइड पे भी इन लोगों ने मुर्गियाँ रखी हुई हैं। देखिए यहाँ पे मैंने बड़ी क्यूट चीज देखी है कि मुर्गियों के साथ साथ उनके चूजे भी हैं। आगे मैं दिखाती हूँ आपको। ये देखें, ये खा रहे हैं स्प्राउट्स। इसे बंद गोभी होती है ना, इसके छोटी छोटी बंद गोभी टाइप होती हैं। यहाँ पर आगे छोटे छोटे क्यूट चूजे, वो देखें। यहाँ पर एप्पल्स तो हैं ही हैं, एप्पल्स इस साइड पे आगे, लेकिन ये सारी स्ट्रॉबेरीज लगी हुई हैं। तानिया चली गई, तानिया कहती मैं पैदल चलूंगी। ये सारी क्या है? ये तो मुझे कुछ भी नहीं लग रहा, यूं लग रहा है कोई मिर्ची वगैरह। ये जी हम एप्पल फार्म्स पे पहुंच गए हैं। ये एप्पल्स लगे हुए हैं, डिफरेंट टाइप्स ऑफ एप्पल लगे हुए, जैसे ये गोल्डन डिलीशियस है, साइड पे रॉयल गाला लगे हुए हैं।
यहाँ से दिस इज एंट्री पॉइंट। यहाँ से हमें वो बैग देंगे और जब हम वापस आएंगे फिर उस बैग को तोलेंगे। दिस इज जोना गोल्ड। जस्ट वन बैग। It's $1.40 per pound. Okay. Thank you. Yeah. That's good. लाल लाल एप्पल लगे, मजा आ रहा है। Royal Gala पे करें? हाँ, कहीं से बेटे स्टार्ट तो करें। Royal Gala. रॉयल गाला इस साइड पे। अच्छा ध्यान से सब यहाँ जाना है। अच्छा बिलाल आप भी ध्यान से बेटे, बटन शटल देख के। ओके माशाल्लाह कितने अच्छे लग रहे हैं एप्पल लगे हुए लाल लाल। ये फायर एप्पल है। अली एक एप्पल तो खा के देखिए, मजा आएगा। ऐसे है बेटा। अच्छा हादी भाई आप भी तो देखें, अच्छे लग रहे हैं। फ्रूट है यार जबरदस्त। हादी भाई खट्टा है। अच्छा हादी आप नीचे से उतार लिया था ना इस वजह से बेटे, आप ऊपर से कहीं से लेते, ऊपर बड़े रेड रेड लगे हुए हैं। ओहो ले जी ग्रुप आ रहा है यहाँ से। जी अच्छी वैरायटी है। 4-5 तरह के तो एप्पल्स हम देख चुके हैं ना, फसलों में हमने देखे हैं। टोमेटोज अभी तक देखे हैं, शिमला मिर्च लगी हुई थी। ये मैक्स एप्पल टाइप ही है। हाँ जी मैक्स एप्पल पिकिंग हो रही है, वो देखिए ये गुड बॉय। लिया लेट्स ट्राई द मैक्स एप्पल। या 2000 कच्चा बेचारा पाकिस्तानी कनाडा में और 2 कच्चा 2000 पक्का। यहाँ पर ना फार्म पे ये भी हैं, टर्कीज हैं। हेलो टर्कीज। ये देखिए जी कैबेज खाते हैं ये। और ये बकरे भाई, बकरे भाई चलो जी। अब बस यहाँ पे ये लोग यहाँ पे पंपकिन वगैरह प्रोसेस करने के लिए शर्ट वगैरह भी बनाए हुए हैं। और बस अब हम वापस ही जा रहे हैं। तो ये सारा था हमारा एप्पल पिकिंग का सीन। इस साइड पे शॉप थी और इस साइड पे इनका हाँ एप्पल पिकिंग वगैरह सब कुछ। ये है ज़ेक्वेल्स गार्डन मार्केट। हमें चीज मिली है ये जी पॉपकॉर्न के हैं ये कॉर्न्स। इसके पॉपकॉर्न बन जाएंगे। उन्होंने कहा है कि इस कॉर्न को एक ब्राउन बैग में डाल के इसको माइक्रोवेव करना 2 मिनट्स पे। तो ये देखे हो रहा है। लेट्स सी एंड प्रोडक्ट क्या निकलती है, सही भी बनता है कि नहीं बनता। चलो
2 मिनट्स बिल्कुल होने वाले हैं और देखते हैं कि अब क्या बने इस कॉर्न का, क्योंकि पॉपकॉर्न कॉर्न था। 2, 1. क्या निकाले तो ताकि I smell popcorn. जी careful, huh? It's gonna be very hot. Not as expected. निकालो जरा, यहाँ पे दिखाओ निकाल के। ये साइड पर Oh, not as expected, right? ये तो सारे सिर्फ फट गए। इतना अच्छा नहीं बना।